नमस्कार दोस्तों, आज हम दिखाते हैं आपको कुछ रियल स्टोन के जो हाइलाइटर हैं जो सैंडस्टोन पर बनते हैं, किसी भी और प्रकार के स्टोन पर बनाए जा सकते हैं। इसमें ये एक ऐसा वर्क होता है जिसके अंदर पत्थर के अंदर एनग्रेविंग या सीएनसी कटिंग की जाती है और कुछ भी इसके अंदर आप हमें कस्टमाइज दे सकते हैं, हम उसको आपके लिए क्रिएट कर देंगे। कोई भी आपको म्यूरल बनाना है, कोई भी आपको गॉड पिक्चर बनाना है, कोई भी सीनरी बनाना है, किसी भी तरह का हाइलाइटर हम लोग आपको दिखा सकते हैं। इसकी थिकनेस भी काफ़ी होती है, 70 mm तक थिकनेस होती है। तो इस तरह की किसी भी आइटम को आप खरीदना चाहें तो आप हमारे दिए हुए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और हमारे शोरूम पर विजिट कर सकते हैं। थैंक यू सो मच।